बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वेलकम बैक इन लेक्चर नंबर 2। लेक्चर नंबर 2 इज सर्किल। सर्किल लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, सर्किल ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ सर्किल, द स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्किल, द जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल, इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ऑन ए सर्किल, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट एंड नॉर्मल ऑफ ए सर्किल एग्जाम्पल्स। जो हमारे आज के लर्निंग ऑब्जेक्टिव हैं इस लेक्चर नंबर 2 सर्किल में, वो है सर्किल, सर्किल की ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन एंड डेरिवेशन ऑफ स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्किल एंड जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल और इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ऑन ए सर्किल एंड इक्वेशंस ऑफ टेंजेंट एंड नॉर्मल ऑफ ए सर्किल एंड सम एग्जांपल ऑफ दीज केसेस। सो सर्किल Definition: A circle is a set of all points in a plane that are equidistant from a fixed point in the plane is called circle. तो circle ऐसे सेटों का point है जो fixed point से equidistant पे मौजूद हों। These points are called circle. For example, here we have to consider a figure number 1, and this fixed point is called center, and we have to name them O, and this will be P. Then according to the definition, distance of this point to this point means O to P1 and O to P2 and O to P3 will be equal. So OP1 equal to P, OP2 and OP2 equal to OP3. So this is called circle. And the fixed point is called the center of the circle. So this fixed point is called center of the circle. And the distance from the center to a point on the circle is called the radius of the circle. So this is a distance from center to point. So this is called radius of the circle. Standard equation of circle. To derive the standard equation of circle, here we have suppose that center of circle is HK, and RB the radius of the circle, and P is any variable point on the circumference of a circle, and having coordinates X and Y. So as shown in picture number 2. Now according to the definition of circle, the set of all points which are equidistant from fixed point to variable point. So this is fixed point, it is called center, and coordinate of center is HK, and this is variable point whose coordinates are X and Y. So according to the definition, the distance of CP equal to R. So mathematically we write CP is equal to R, and we call this equation number 1. Now by using distance formula, distance formula is equal to radical x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. Now in here, in this question, x1 is equal to h and x2 is equal to x, y1 is equal to k and y2 is equal to y. Now by putting these value in distance formula, we get radical x minus h whole square plus y minus k whole square equal to r. Now squaring on both sides, we get x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. This equation is called the standard equation of circle with center hk and radius is r. Now we will derive the general equation of circle. Let us consider the equation of circle with center AB. Now we have considered another equation of circle having center A comma B. So here will be center H and K. So here H will be A and K will be B. Now this equation will becomes as x minus a whole square plus y minus b whole square is equal to r square, and we have given them this equation 2. So this is equation number 2. As we know that from basic formula, a minus b whole square is equal to a square minus 2ab plus b square. By using above formula, we get means we have to simplify this term by using a minus b whole square formula, and this term
by using y minus b whole square formula. So this one will becomes x square minus 2ax plus a square plus y square minus 2by plus b square is equal to r square. Or we can write this equation as x square plus y square minus 2ax minus 2by plus a square plus b square. And this r in this side will be positive and this side will become negative. So minus r square equal to 0. Now we will put a is equal to minus g and b is equal to minus f in this equation. So a square plus b square minus r square is equal to c. Then we get this equation as x square plus y square, this minus minus 2 in the a. Here we put minus g into x, minus 2 minus 2, b will be minus f, so into minus f into y plus a square b square minus r square. We have supposed that this is equal to c, so plus c equal to 0. Now we multiply this minus with this minus and this minus with this minus, so this equation become as x square plus y square plus minus into minus plus 2gx and minus into minus plus 2fy plus c is equal to 0. And we have given name this equation number 3. So equation number 3 is called the general equation of circle having center minus g minus f and radius is and c is equal to a square plus b square minus r square. Or simply we get radius here, so r square is equal to a square plus b square minus a square plus minus b square plus c. By taking minus common, then r square is equal to a square plus b square minus c, and r is equal to radical a square plus b square minus c. So now we can write equation number 3 as by making it complete square. So by adding g square and f square both side in equation number 3. So here we make it furthermore to complete square. So we add g square and f square both side. So we get x square plus 2gx, and adding by g square, so g square plus y square plus 2fy, adding f square plus c equal to g square plus f square. Now x square, this equation will become as x square plus 2gx plus g square plus y square plus 2fy plus f square, and this c in this side will be positive and this side will become negative, so g square plus f square minus c. Now also we have know that a plus b whole square is equal to a square plus 2ab plus b square. Now according to this formula, this side becomes as x plus g whole square, and this portion of equation y plus 2fy plus f square will become y plus f whole square and equal to g square plus f square minus c, which in view of equation number 2, when we compare this equation with equation number 2, like this equation number 2 and this, then we get center minus g and minus f, and r is equal to g square plus radical g square plus f square minus c. So this will be the radius and this will be the center of the circle. Now as we know that general equation of second degree, ax square plus by square plus 2hxy plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0, equation number 4. जैसे कि हमें मालूम है कि general equation of second degree वो इसके इक्वल होती है x square plus by square plus 2hxy plus 2gx plus 2fy plus 2c के, c is equal to 0 के, इसको हमने नाम दे दिया equation number 3. अब इस इक्वेशन नंबर 4 को कंपेयर करेंगे इक्वेशन नंबर 3 के साथ. वो इक्वेशन नंबर 3 हमारे पास है x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0. जब इसको कंपेयर करेंगे इक्वेशन नंबर 4 के साथ, तो x square is equal to ax square and by square is equal to y square
here 2hxy. So in this equation, इस equation में एच एक्स वो एक्स वाई की टर्म मौजूद नहीं है, तो 2hxy is equal to 0 and 2gx is equal to 2gx, so this will be cancel, and 2fy equal to 2fy, so this will be cancel, and c is equal to c, so c will be cancel. Now here यहाँ से अब x square और x square cancel हो जाएगा, a is equal to 1, और यहाँ पे y square है और y square है, तो y square will be cancel, so b is equal to 1. यहाँ पे अब इन 2 और x y को 0 के इस तरफ भेजेंगे, इक्वल टू के इस तरफ भेजेंगे, तो वो डिवाइड में जाएंगे, तो h is equal to 0 upon 2hxy और h is equal to 0. अब इन दोनों इक्वेशन में से हमें ये मालूम होता है कि h is equal to 0, a is equal to 1, b is equal to 1, which shows that a is equal to b. Hence, general equation of second order represents circle if only if h is equal to 0 and a is equal to b. अब हमें ये मालूम हो गया कि ये जो जनरल इक्वेशन ऑफ सेकंड ऑर्डर है वो सर्किल को तब रिप्रेजेंट करेगी जब h इज इक्वल टू 0 हो या a एंड b इक्वल हो, तब ये जो है कि इक्वेशन जनरल इक्वेशन ऑफ सेकंड ऑर्डर डिग्री की जो है कि वो रिप्रेजेंट करेगी सर्किल को, if and only if h इज इक्वल टू 0 एंड a इज इक्वल टू b. नाउ इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ऑफ ए सर्किल, अब हम ड्राइव करेंगे इक्वेशन ऑफ कॉर्ड ऑफ ए सर्किल. वी हैव कंसीडर द कंसीडर सर्किल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर. हमने जो है कि सपोज किया है कि हमारे पास सर्किल है एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, इसकी जो है कि इक्वेशन ऑफ कॉर्ड हम ड्राइव करेंगे. लेट पी एक्स वन कमा वाई वन एंड क्यू एक्स टू कमा वाई टू बी एनी टू पॉइंट्स ऑन द सर्किल. हमने सपोज किया है कि पी एक्स वन एंड एक्स टू क्यू एक्स टू वाई टू कोई भी दो पॉइंट्स हैं ऑन सर्कमफेरेंस ऑफ दी सर्किल पे, दिस विल बी पी एंड दिस विल बी क्यू, एंड दिस पी क्यू लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड कॉर्ड ऑफ द सर्किल. नाउ अब इस पी क्यू की इस लाइन सेगमेंट की इक्वेशन क्या बनेगी वो हम ड्राइव करते हैं. सिंस बोथ पॉइंट्स लाइज ऑन ए सर्किल, अब जैसे कि ये फिगर से पता चलता है कि ये दोनों पॉइंट्स पी एंड क्यू लाइज ऑन ए सर्किल. अब ये हमारा सेंटर है ऑफ द सर्किल और ये वेरिएबल पॉइंट है, तो इसकी इक्वेशन है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, क्योंकि इसका सेंटर हमारे पास जीरो जीरो है. देन बाई यूजिंग डिस्टेंस फार्मूला हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी एक्स माइनस जीरो होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर बन जाएगी. अब ये पॉइंटें भी सर्किल पे मौजूद हैं, जब ये पॉइंट मूव होके यहाँ पे पहुँचेगी तो इस एक्स और वाई की वैल्यू बन जाएगी एक्स वन और वाई वन, तो ये एक्स वन और वाई वन इस इक्वेशन में पुट करेंगे एक्स और वाई की जगह, तो ये इक्वेशन बन जाएगी एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई वन का स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर. सिमिलरली जब ये पॉइंट यहाँ से घूमती हुई जब यहाँ तक यहाँ पे पहुँचेगी तो इस एक्स और वाई की जो है कि वैल्यू बन जाएगी एक्स टू और वाई टू. सिमिलरली ये एक्स टू और वाई टू इस एक्स और वाई की जगह पुट करेंगे तो हमें एक सेकेंड इक्वेशन मिल जाएगी एक्स टू स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर. तो इसको हमने रोमन नंबर इक्वेशन वन कहा है और इसको रोमन नंबर इक्वेशन टू. अब इन दोनों इक्वेशन से हमें ये मालूम होता है कि ये भी आर स्क्वायर के इक्वल है और ये भी आर स्क्वायर के इक्वल है, तो दिस शोज दैट एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई वन स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स टू स्क्वायर प्लस वाई टू स्क्वायर. अब ये जो एक्स टू स्क्वायर है इज इक्वल टू के इस तरफ प्लस में है तो इस तरफ आएगा माइनस में, तो हमने इसको यहाँ पे लिख लिया है माइनस में, और ये वाई वन इस तरफ प्लस में था तो सिमिलरली जब ये इस तरफ आएगा तो ये इसकी साइन चेंज हो जाएगी, वो नेगेटिव में आ जाएगा, तो ये वाई वन स्क्वायर. अब ये एक्स वन स्क्वायर प्लस एक्स टू वाई स्क्वायर हमने सेम लिखा है, लेकिन यहाँ से हमने जो है कि माइनस की साइन कॉमन निकाल दी है, तो दिस विल बिकम माइनस इन टू वाई वन स्क्वायर माइनस वाई टू स्क्वायर. अब हमें जानते हैं कि हमें एक फार्मूला याद है कि ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए माइनस बी इंटू ए प्लस बी के इक्वल है, तो अब ये दोनों साइड्स जो हैं इस इक्वेशन की वो इस फार्मूले की लेफ्ट हैंड साइड में की मैंने, तो अब इन दोनों को हम जो है कि राइट साइड में लिख सकते हैं, तो ये बन जाएगा एक्स वन माइनस एक्स टू इंटू एक्स वन प्लस एक्स टू इज इक्वल टू ये माइनस, और ये बन जाएगी वाई वन माइनस वाई टू इंटू वाई वन प्लस वाई टू, और इसको हमने इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया है.
Also, equation of the line segment PQ is line segment PQ की equation we can write by using two point slope form. हम जो है कि टू पॉइंट स्लोप फॉर्म से जो है कि इस लाइन सेगमेंट की हमें इक्वेशन ये मिलेगी y माइनस वाई वन इज इक्वल टू वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन इन टू एक्स माइनस एक्स वन, जैसा कि हम चैप्टर नंबर टू में पढ़ के हैं स्टेप लाइन में. अब इस इक्वेशन को हम जो है कि इस तरह राइट कर सकते हैं, ये जो वाई टू माइनस वाई वन है इस तरफ, ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में जब ये इक्वल टू के इस तरफ जाएंगे तो इस टर्म से डिवाइड हो जाएंगे, तो ये बन जाएंगे वो जो है कि वाई माइनस वाई वन अपन वाई टू माइनस वाई वन, और सिमिलरली ये एक्स माइनस एक्स वन अपन एक्स टू माइनस एक्स वन, ये अपनी सेम पोजीशन पे इनको जो है सेम ही रखा हुआ है. तो दिस इज कॉल्ड इक्वेशन नंबर थ्री, इसको हमने नाम दे दिया है इक्वेशन नंबर थ्री. नाउ मल्टीप्लाइंग इक्वेशन टू एंड थ्री वी गेट, अब जो है कि हम मल्टीप्लाई करेंगे इक्वेशन नंबर टू और नंबर थ्री को. इक्वेशन नंबर टू हमारे पास ये है और इक्वेशन नंबर थ्री ये है, तो लेफ्ट हैंड साइड मल्टीप्लाई विद लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड मल्टीप्लाई विद राइट हैंड साइड. तो एक्स वन माइनस एक्स टू इंटू एक्स वन प्लस एक्स टू, दिस इज द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन नंबर टू एंड मल्टीप्लाई लेफ्ट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन नंबर थ्री. एक्स वन माइनस एक्स x माइनस एक्स वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन इक्वल टू राइट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन नंबर टू हमारे पास थी y माइनस वाई वन माइनस वाई टू इंटू वाई वन प्लस वाई टू. अब इसके साथ जो है कि इसकी इक्वेशन नंबर थ्री की राइट हैंड साइड हम मल्टीप्लाई करवा देंगे, वो है y माइनस वाई वन अपॉन वाई टू माइनस वाई वन. अब यहाँ पे x2 माइनस x1 है, यहाँ पे x1 माइनस x2 है, तो यहाँ से हमने जो है कि माइनस कॉमन निकाल दिया, तो ये इक्वेशन बन जाएगी अब माइनस एक्स टू माइनस एक्स वन इन टू एक्स वन प्लस एक्स टू, और ये सेम ही पीस हमने रखा है एक्स माइनस एक्स वन अपन एक्स टू माइनस एक्स वन. सिमिलरली यहाँ पे जो है कि अब हमारे पास मौजूद है वाई टू माइनस वो वन, यहाँ पे वाई वन माइनस वाई टू, तो हम यहाँ से माइनस कॉमन निकालेंगे तो ये इक्वेशन वो माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस इन टू माइनस प्लस बन जाएगा. तो अब ये y2 माइनस का था तो ये प्लस का बन जाएगा y2, और ये y1 माइनस प्लस का है तो माइनस का, तो y2 माइनस y1 इन टू y1 प्लस y2 लिखेंगे, और ये सेम पीस. इससे हमें फ़ायदा ये हुआ कि ये x2 माइनस x1 जो कॉमन फैक्टर है, ये और ये दोनों कॉमन फैक्टर हैं, तो ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे. सिमिलरली राइट हैंड साइड में y2 माइनस y1 भी कैंसिल हो जाएंगे, बाकी हमारे पास सिंपल सी इक्वेशन बचेगी x माइनस एक्स वन, और ये माइनस वन इससे मल्टीप्लाई होगी माइनस और इन टू एक्स वन प्लस एक्स टू इक्वल टू वाई टू माइनस वाई वन कैंसिल हो जाएगा, बाकी बचेगा y माइनस वाई वन इन टू वाई वन प्लस वाई टू. अब ये जो इक्वल टू के इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में माइनस में है, तो इसको जब इस तरफ लेके आएंगे तो ये प्लस में बन जाएगा और यहाँ पे हमारे पास जीरो बच जाएगी. तो इस इक्वेशन को हम जो है कि इस इक्वेशन को हम इस तरह राइट कर सकते हैं या लिख सकते हैं, x माइनस एक्स वन इन टू एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस वाई माइनस वाई वन इन टू वाई वन प्लस वाई टू इज इक्वल टू जीरो. दिस इक्वेशन इज कॉल्ड द इक्वेशन ऑफ द कॉर्ड पी क्यू, ये कहलाएगी इस लाइन सेगमेंट की इक्वेशन, इस पी क्यू की. So this is the required equation of line segment PQ or chord PQ. Now equation of the tangent and normal of the circles. अब हम जो है कि equation of the tangent and normal of the circles find करेंगे. तो first of all हमें पता होना चाहिए कि tangent क्या है और normal क्या होता है. If line segment touch curve, curve means the distance traced by a moving point is called curve. The line segment टच कर्व एट ए सिंगल पॉइंट देन इट इज कॉल्ड टेंजेंट एट दैट पॉइंट. एक हमारे पास लाइन सेगमेंट हो, अगर वो किसी कर्व को एक सिंगल पॉइंट पे टच करे तो उसे कहते हैं लाइन टेंजेंट लाइन. अदरवाइज अगर वो वन पॉइंट पे टच नहीं कर रही है, टू पॉइंट्स पे कर रही है, तो उसे कहेंगे सीकेंट लाइन एज शोन इन पिक्चर नंबर फोर. सो दिस लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड टेंजेंट लाइन बिकॉज दिस लाइन टचिंग only on a single point on to this curve.
ये जो लाइन है सिर्फ इस कर्व को सिंगल पॉइंट पे टच कर रही है, तो दिस लाइन इज कॉल्ड टेंजेंट लाइन। सिमिलरली ये जो लाइन है ये इस कर्व को दो पॉइंट्स पे टच कर रही है, एक पॉइंट ये और एक पॉइंट ये, सो दिस इज कॉल्ड सीकेंट लाइन। सो ये टेंजेंट का कॉन्सेप्ट है। अब नॉर्मल इक्वेशन इक्वेशन ऑफ द नॉर्मल। अब नॉर्मल क्या है? द लाइन सेगमेंट थ्रू परपेंडिकुलर ड्रॉन टू द टेंजेंट एट दैट पॉइंट इज कॉल्ड नॉर्मल। अब नॉर्मल लाइन सेगमेंट वो होता है जो उसी पॉइंट पे टेंजेंट के परपेंडिकुलर हो, तो वो कहलाएगा लाइन सेगमेंट, नॉर्मल लाइन कहलाएगी। तो ये जो लाइन है ये सिंगल पॉइंट पे टच कर रही है इस कर्व को, लेकिन ये टेंजेंट के बिल्कुल परपेंडिकुलर है, सो दिस लाइन इज कॉल्ड, लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड नॉर्मल। तो टेंजेंट के लिए नेसेसरी कंडीशन है कि वो कर्व को सिंगल पॉइंट पे टच करे, सेकेंड के लिए नेसेसरी कंडीशन है कि वो मोर देन वन पॉइंट पे कर्व को टच करे, और सेकेंड नॉर्मल लाइन के लिए नेसेसरी ये है कि वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होना चाहिए उसी पॉइंट पे, सो दिस इज नॉर्मल। नाउ इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। अब जो ये लाइन सेगमेंट है इसे इट इज कॉल्ड टेंजेंट, ये टच कर रही है एक्स किसी कर्व को सिंगल पॉइंट पे, तो इस लाइन सेगमेंट की इक्वेशन क्या बनेगी वो हम ड्राइव करते हैं। सो इट इज कॉल्ड इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट। वी हैव कंसीडर द सर्कल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर। हमने सर्कल कंसीडर किया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर। इसकी जो है कि हम टेंजेंट इक्वेशन फाइंड करेंगे। इस सर्कल का सेंटर एट ओरिजन है। तो टू फाइंड द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट वी हैव टू मेथड्स। हमारे पास टू मेथड्स हैं। मेथड नंबर वन, टेंजेंट इक्वेशन फाइंड करने के हम यूजिंग इक्वेशन ऑफ कॉर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो यूजिंग बाय इक्वेशन नंबर कॉर्ड, तो जैसे पहले से इन कॉर्ड सेक्शन में हम ड्राइव करके आए हैं, इक्वेशन नंबर कॉर्ड इज एक्स माइनस एक्स वन इंटू एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस वाई माइनस वाई वन इंटू वाई वन प्लस वाई टू इज इक्वल टू जीरो। ये हम ड्राइव करके हैं अभी। तो ये है हमारे पास इक्वेशन ऑफ कॉर्ड। अब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। नाउ इक्वेशन ऑफ टेंजेंट एट पॉइंट पी एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू इज ऑब्टेंड। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हम यहाँ तो इस पॉइंट पी वन पे फाइंड कर सकते हैं या इस पॉइंट क्यू पे फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि टेंजेंट किसी कर्व मीन्स इस सर्कल को जस्ट सिंगल पॉइंट पे ही टच करेगा, तो वो टेंजेंट कहलाएगा। तो ये जो अब इक्वेशन ऑफ सीकेंट लाइन जो इन लाइन सेगमेंट पी क्यू की जो इक्वेशन ऑफ कॉर्ड बनी है हमारे पास, जो ये हम ड्राइव करके आए हैं, ये एक्स माइनस एक्स वन एक्स वन प्लस एक्स टू वाई माइनस वाई वन वाई वन प्लस वाई टू। तो अब ये लाइन सेगमेंट हमारे पास टेंजेंट तब बनेगा जब ये पॉइंट एक्स वन वाई वन यहाँ से मूव होके यहाँ तक हो जाए, मीन्स एक्स टू के इक्वल बन जाए एक्स वन और y1 y2 के इक्वल बन जाए, या ये x2 ये q पॉइंट यहाँ से घूम के यहाँ तक पहुँच जाए, तो ये जो लाइन है फिर इस कर्व को इस सर्कल को सिंगल पॉइंट पे टच करेगी, तो फिर x2 इज इक्वल टू x1 बन जाए और y2 इज इक्वल टू y1 बन जाए, तब जो है कि हम इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड कर सकते हैं। सो हेयर बाय पुटिंग y2 इज इक्वल टू y1, हम कहते हैं कि ये y2 हमारी ये वाली पॉइंट जो है कि मूव होके यहाँ पे आ रही है, तो ये अब हमारी टेंजेंट लाइन बन जाएगी। तो x2 इज इक्वल टू x1 बन जाएगा और y2 इज इक्वल टू y1 बन जाएगा। सो बाय पुटिंग y2 इज इक्वल टू y1 एंड x2 इज इक्वल टू x1 इन इक्वेशन ऑफ कॉर्ड, इस इक्वेशन नंबर ऑफ कॉर्ड में हम x1 की जगह x2 की जगह x1 पुट कर देंगे और y2 की जगह पे हम y1 पुट कर देंगे। तो दिस इज इक्वेशन कार्ड में हमने पुट कर दिया x माइनस एक्स वन एक्स वन प्लस एक्स टू था, x2 की जगह हमने x1 पुट कर दिया प्लस y माइनस वाई वन और y1 प्लस y2 था, यहाँ पे y2 की जगह हमने y1 पुट कर दिया। अब सिंपली इनको ऐड करेंगे तो ये x माइनस एक्स वन इन टू ये 2x1 बन जाएंगे और ये प्लस y माइनस वाई वन इन टू 2y1 बन जाएंगे इक्वल टू ज़ीरो। आप इन दोनों पोर्शन में यहाँ पे 2 और यहाँ पे 2 दोनों में 2 कॉमन है, तो 2 कॉमन
कॉमन निकाल के इस तरफ भेज देंगे तो जीरो से डिवाइड हो जाएंगे तो वो जीरो बन जाएगा, या इस इक्वेशन को दोनों तरफ से डिवाइड करवा देंगे टू के साथ, तो ये इक्वेशन हमारे पास रिड्यूस होके इस फॉर्म में आ जाएगी, x माइनस एक्स वन इन टू एक्स वन प्लस वाई माइनस वाई वन इन टू वाई वन इक्वल टू जीरो। अब ये वाई वन इस दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करवा देते हैं और ये एक्स वन इन दोनों टर्म से मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो हमारे पास इक्वेशन ये बन जाएगी x इन टू एक्स वन माइनस एक्स वन इन टू एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई इन टू वाई वन वाई इन टू वाई वन बन जाएगा माइनस वाई वन इन टू वाई वन वाई वन का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। अब इस इक्वेशन को मोर हम सिंप्लीफाई इस तरह करके लिख सकते हैं, अब ये जैसे एक्स वन का स्क्वायर और वाई वन का स्क्वायर ये दोनों जो है टर्म्स यहाँ पे नेगेटिव हैं, इनको इस तरह भेजेंगे तो ये पॉजिटिव बन जाएंगी, तो यहाँ पे एक्स वन प्लस वाई इंटू वाई वन इक्वल टू एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई वन का स्क्वायर। अब जैसे कि इक्वेशन ऑफ सर्कल है हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, सो वो शोज दैट एक्स वन प्लस एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई वन स्क्वायर इक्वल टू आर, सो दिस विल बिकम आर स्क्वायर। सो इसकी जगह हम अब आर पुट कर देंगे तो एक्स इंटू एक्स वन प्लस वाई इंटू वाई वन इज इक्वल टू आर स्क्वायर हमें मिल जाएगा। सो दिस इक्वेशन इज द इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट ऑफ द सर्किल हैविंग सेंटर एट ओरिजन। सो ये इक्वेशन ऑफ टेंजेंट है किस सर्किल की, उस सर्किल की जिसका सेंटर एट ओरिजन है, मतलब एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर की। सो दिस इज इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। मेथड नंबर टू, बाय यूजिंग डेरिवेटिव मेथड। एक सेकेंड मेथड भी है हमारे पास इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करने का, वो है बाय यूजिंग डेरिवेटिव। सो हमने सेम ही सर्किल उठाया हुआ है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, वही इक्वेशन उठाइए, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दिया है। ये वो सर्किल है जिसका सेंटर एट ओरिजन है। अब लेट पी एक्स वन वाई वन बी एनी पॉइंट ऑन द सर्किल इज ज्योमेट्रिकली इन द फिगर नंबर टू इज पिक्चर। अब जैसे कि फिगर नंबर टू फिगर नंबर फाइव में हमने जो है कि शो करवाया कि ये पी एक्स वन वाई वन एनी पॉइंट है ऑन द सर्किल पे, तो ये लाइन इज कॉल्ड टेंजेंट लाइन बिकॉज दिस लाइन टचिंग ऑन ए सिंगल पॉइंट ऑफ सर्किल ऑन गिवन ए सर्किल दिस। सो इस सर्किल जब जिसका सेंटर ओरिजिन है और एक वेरिएबल पॉइंट है तो उसकी इक्वेशन ये है। अब इस ये उसकी पॉइंट है, टेंजेंट पॉइंट है, तो यहाँ से जो ये सेगमेंट है इज कॉल्ड टेंजेंट लाइन। सो बिकॉज इज टचिंग ऑन ए सिंगल पॉइंट ऑफ गिवन सर्किल, तो इस लाइन सेगमेंट की इक्वेशन फाइंड करेंगे बाय यूजिंग डेरिवेटिव। एज वी नो दैट पॉइंट स्लोप फॉर्म इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन इज, जैसा कि हम चैप्टर नंबर टू में पढ़ के हैं, पॉइंट स्लोप फॉर्म ऑफ इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन इज इक्वल टू वाई माइनस वाई वन इंटू इक्वल टू एम इंटू एक्स माइनस एक्स वन के इक्वल है, इसको हमने नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू। नाउ डिफरेंशिएट इक्वेशन नंबर वन विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, वी गेट जो ये इक्वेशन नंबर वन है हमारी इक्वेशन ऑफ सर्किल, इसको डिफरेंशिएट करेंगे, इसका डेरिवेटिव लेंगे विथ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो हमें डेरिवेटिव मिलेगा। ये इक्वेशन नंबर टू हमारी सेम और इक्वेशन नंबर वन का डेरिवेटिव, तो वो हमें मिल जाएगा टू एक्स प्लस टू वाई डी वाई अपन डी एक्स इक्वल टू जीरो, क्योंकि आर हमारे पास कांस्टेंट है, उसका डेरिवेटिव जीरो बन जाएगा और टू एक्स का विथ रेस्पेक्ट टू एक्स है तो टू एक्स मिलेगा, और यहाँ पे टू वाई स्क्वायर था तो टू वाई पहले पावर का डेरिवेटिव, अगेन इसका डेरिवेटिव बाई चेन रूल, तो टू वाई डी वाई अपन डी एक्स, और इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये 2x इस तरफ प्लस के हैं तो इस तरफ माइनस के, तो dy वाई अपन डी एक्स इज इक्वल टू माइनस टू एक्स, और ये 2y इस dy के साथ मल्टीप्लाई में थे तो इस तरफ वो डिवाइड में हो जाएंगे, तो dy वाई अपन डी एक्स इज इक्वल टू माइनस टू एक्स अपन टू वाई, सो हेयर 2 एंड 2 कैंसिल, सो dy वाई अपन डी एक्स इज इक्वल टू माइनस एक्स अपन वाई। नाउ डेरिवेटिव एट ए पॉइंट x1 y1 बिकम्स एज, अब ये तो हमें डेरिवेटिव मिल गया इक्वेशन नंबर वन का जो हमारे पास सर्कल था। अब इस डेफिनेशन टेंजेंट के मुताबिक दिस इज कॉल्ड टेंजेंट इफ इट टच ऑन सिंगल पॉइंट, तो अब ये पॉइंट इस डेरिवेटिव में हम पुट करेंगे जो हमने डेरिवेटिव लिया है, तो x की जगह x1 पुट कर देंगे और y1 की जगह y1 बिकॉज हियर x1 एंड y1 इज गिवन पॉइंट, सो दिस इक्वेशन बिकम एज डी वाई अपन डी एक्स एट x1 y1 इक्वल टू माइनस x1 अपन y1। ज्योमेट्रिकली डेरिवेटिव इज द स्लोप ऑफ द टेंजेंट लाइन, ज्योमेट्रिकली हुई द स्लोप ऑफ द टेंजेंट लाइन इज कॉल्ड डेरिवेटिव। सो एम इज इक्वल टू डी वाई अपॉन डी एक्स
एंड इक्वल टू माइनस एक्स वन अपॉन वाई वन, हमें जो है कि डेरिवेटिव मिल जाएगा एट पॉइंट एक्स वन वाई वन पे। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ एम। अब यही वैल्यू एम की जो है कि इस इक्वेशन नंबर टू में एम की जगह हम एम की वैल्यू पुट कर देंगे माइनस एक्स वन अपॉन वाई वन। सो नाउ दिस इक्वेशन, मतलब इक्वेशन नंबर टू बिकम्स एस वाई माइनस वाई वन माइनस एक्स वन अपॉन वाई वन इन टू एक्स माइनस एक्स वन। अब बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करवा देंगे तो ये वाई वन इन वाई माइनस वाई वन से मल्टीप्लाई होगा, तो ये बन जाएगा वाई इंटू वाई वन माइनस वाई इंटू वाई वन स्क्वायर, और ये माइनस एक्स वन इससे मल्टीप्लाई करवा देंगे तो ये माइनस एक्स इंटू एक्स वन, और माइनस इंटू माइनस प्लस एक्स वन इंटू एक्स वन एक्स वन स्क्वायर जो है कि बन जाएगा। अब इस इक्वेशन को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वाई वन माइनस का स्क्वायर है तो इसको इस तरफ लेके आते हैं, और ये एक्स वन और एक्स माइनस की टर्म इस तरफ है तो इसको इस तरफ लाएंगे तो प्लस की बन जाएगी। तो ये इक्वेशन बन जाएगी वाई माइनस वाई वन प्लस एक्स इंटू एक्स वन इक्वल टू एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई वन स्क्वायर। तो देयरफॉर एज वी नो दैट एक्स वन स्क्वायर प्लस वाई वन स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, तो इसकी जगह हम आर स्क्वायर पुट कर देंगे तो एक्स इंटू एक्स वन प्लस वाई इंटू वाई वन इज इक्वल टू आर स्क्वायर। सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। तो ये इक्वेशन जो हमने इक्वेशन बाय यूजिंग कॉर्ड मेथड से ड्राइव की थी दोनों सेम है, सो दिस इज कॉल्ड द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। अब इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, एज वी नो दैट इक्वेशन ऑफ नॉर्मल इज फ्रॉम चैप्टर नंबर टू वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन एम इन टू एक्स माइनस एक्स वन। सेम ये क्वेश्चन ऑफ टेंजेंट है, लेकिन जस्ट जहाँ पे एम था यहाँ पे एम की जगह में माइनस वन अपॉन एम ही पुट करना है। तो दिस इज ए क्वेश्चन ऑफ नॉर्मल। अब एम वन हम जैसे कि फाइंड करके आए हैं तो एम हमारे पास है माइनस एक्स वन अपॉन वाई वन, सो एम की वैल्यू इस इक्वेशन नंबर थ्री में हम पुट कर देंगे। तो ये इक्वेशन हमारे पास बन जाएगी y माइनस वाई वन इक्वल टू माइनस वन अपॉन माइनस एक्स वन अपॉन वाई वन इन टू एक्स माइनस एक्स वन। ये हमने m की वैल्यू पुट कर दी। अब इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये माइनस इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, प्लस बन जाएगा, और ये रिवर्स हो जाएगा x1 वन अपॉन वाई वन मीन्स वाई वन अपॉन एक्स वन इन टू में तब्दील हो जाएगा। अब सिमिलरली हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे, ये x1 यहाँ पे डिवाइड में इस तरफ आएगा तो मल्टीप्लाई में ये बन जाएगा x इन टू वाई माइनस वाई वन और इक्वल टू वाई वन इन टू एक्स माइनस एक्स वन। इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाते हैं तो ये एक्स वन इन टू वाई एक्स वन इन टू वाई बन जाएगा माइनस एक्स वन इन टू वाई वन एक्स वन इन टू वाई वन बन जाएगा इक्वल टू वाई वन इन टू एक्स वाई वन इन टू एक्स बन जाएगा, और ये माइनस वाई वन इन टू एक्स वन वाई एक्स वन इन टू वाई वन। अब सिंपली ये जो x1 y1 यहाँ पे माइनस के हैं और ये x1 y1 यहाँ पे माइनस के हैं, यहाँ इस टर्म को इस तरह भेज देते हैं तो ये पॉजिटिव बन जाएगी, या इसको इस तरह भेजेंगे ये तो पॉजिटिव बन जाएगी, तो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, सो दिस टर्म विल बी कैंसिल, यहाँ पे बचेगा x1 y इक्वल टू y1 x। तो सिंपली जो ये x1 यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो इसको इस तरह भेजेंगे वो डिवाइड में चला जाएगा तो ये x अपॉन y x1 बन जाएगा, और सिमिलरली यहाँ पे y और ये y1 इस x के साथ मल्टीप्लाई में तो इसको इस तरह भेजेंगे तो ये डिवाइड में आ जाएगा तो y अपॉन y1 इक्वल टू x अपॉन x1 बन जाएगा, जो है कि इक्वेशन बन जाएगी। सो x अपॉन x1 इक्वल टू y अपॉन y1, दिस इज कॉल्ड इक्वेशन ऑफ द नॉर्मल ऑफ द सर्किल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर। अब हम इन तीनों केसेस के एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं, मतलब कि जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल थी तो उसका स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्किल एंड टेंजेंट एंड नॉर्मल एंड कॉर्ड का। नाउ एग्जांपल नंबर वन, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द फॉलोइंग सर्किल। एच सर्किल की आप इक्वेशन फाइंड करो सेंटर एट 2, 3, जिसका सेंटर है 2, 3 मीन्स एच के की वैल्यू हमें गिवन है 2, 3 एंड रेडियस आर इज गिवन है हमें 7। सो एज वी हैव नो दैट और वी ड्राइव द स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्किल इज एक्स माइनस एच होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर। हम देखे हैं ड्राइव करके हैं कि अगर किसी सर्कल का सेंटर एच के है और रेडियस आर है तो उसकी
स्टैंडर्ड इक्वेशन है, x माइनस एच होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर. वी हैव गिवन दिस इक्वेशन नंबर वन. नाउ हेयर इन गिवन क्वेश्चन h इज इक्वल टू 2, k इज इक्वल टू 3 बिकॉज सेंटर इज 2, 3, सो h इज इक्वल टू 2 एंड k इज इक्वल टू 3 एंड r इज इक्वल टू 7. तो ये जो वैल्यू है h की, k की और r की जो वैल्यू है वो हम इस इक्वेशन नंबर 1 में पुट करेंगे तो हमें इक्वेशन नंबर 1 यू मिल जाएगी, x माइनस 2 होल स्क्वायर प्लस y माइनस 3 होल स्क्वायर इज इक्वल टू 7 स्क्वायर. अच्छा, अब 7 का स्क्वायर 49 एंड x माइनस 2 होल स्क्वायर y माइनस 3 होल स्क्वायर इज इक्वल टू 49. हमें फार्मूला याद है कि a माइनस b होल स्क्वायर इज इक्वल टू a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर के इक्वल है. तो इन दोनों टर्म्स को हम इस फार्मूले के हिसाब से खोल देंगे तो ये टर्म बन जाएगी x स्क्वायर माइनस 4x प्लस 4 और ये बन जाएगी y स्क्वायर माइनस 6y प्लस 9 इज इक्वल टू 49. अब ये 4 प्लस 9 बन जाएंगे 13, इसको इस तरफ लेके आएंगे तो ये नेगेटिव बन जाएंगे, इन 49 से माइनस करवा देंगे और बाकी इस इक्वेशन को सिंपलीफाई करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिल जाएगी, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 4x प्लस 6y प्लस 13. 4 और 9 को सम कर दिया, 13 इज इक्वल टू 49. अब ये 49 यहाँ पे प्लस के थे तो इस तरफ आएंगे तो ये नेगेटिव बन जाएंगे, तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 4x माइनस 6y प्लस 13 माइनस 49 इक्वल टू 0. एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 4x प्लस 6y 13 माइनस 49, बाकी जो हमारे पास टर्म्स बचेगी वो माइनस 36 इज इक्वल टू 0. सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ सर्किल हैविंग सेंटर एट 2, 3 एंड रेडियस इज 7. सो ये हमारे पास इस सर्किल की इक्वेशन है जिसका सेंटर एट 2, 3 है एंड रेडियस 7 है. एग्जाम्पल नंबर 2, फाइंड द सेंटर एंड रेडियस ऑफ द फॉलोइंग सर्किल एंड ड्रॉ द फिगर. आपके पास ये इक्वेशन ऑफ सर्किल की मैंने एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 2x प्लस 6y माइनस 15 इज इक्वल टू 0. इस इक्वेशन का आपको सेंटर, इस इक्वेशन ऑफ सर्किल का आपको सेंटर और रेडियस फाइंड करना है और इस सर्किल की फिगर भी ड्रॉ करनी है. तो एज वी हैव गिवन इक्वेशन ऑफ सर्किल इज, जैसा कि हमें क्वेश्चन में गिवन हाफ इक्वेशन सर्किल है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 2x प्लस 6y माइनस 15 इज इक्वल टू 0 एंड वी नो दैट जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल इज एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c इज इक्वल टू 0, इक्वेशन नंबर 1. नाउ वी कैन राइट गिवन इक्वेशन ऑफ सर्किल अकॉर्डिंग टू द जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल इज. अब जो है कि इस इक्वेशन जो हमें गिवन है क्वेश्चन में इक्वेशन ऑफ सर्किल, इसको इसके हिसाब से हम यूँ लिख सकते हैं कैसे रहा? कि एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ये जो माइनस के 2x से इसको हमने लिख दिया, टू इंटू माइनस 1x प्लस और ये जो 6y थे 2 इंटू 3y माइनस 15 इज इक्वल टू 0, ये इक्वेशन नंबर 2. अब जब कंपेयर करेंगे किसको, इस इक्वेशन नंबर 2 को विथ द जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल, तो ये जो जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल है हमारी, इसके साथ जब इसको कंपेयर करेंगे तो एक्स स्क्वायर विल बी एक्स स्क्वायर इक्वल टू एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के सेम है, ये कैंसिल हो जाएगा, वाई स्क्वायर के सेम है और 2x 2x के सेम, तो g इज इक्वल टू माइनस 1 है और f इज इक्वल टू 3 है एंड c इज इक्वल टू माइनस 15 है, ये वैल्यू हमें मिलेगी. एज वी नो दैट इक्वेशन 1 जो ये जनरल इक्वेशन ऑफ सर्किल रिप्रेजेंट सर्किल देन सेंटर एंड रेडियस ऑफ सर्किल इज, जैसा कि अब ये जो इक्वेशन है ये सर्किल को रिप्रेजेंट करती है तो उसका सेंटर होता है माइनस जी माइनस एफ, हम पीछे जो है कि ड्राइव करके आए हैं, और रेडियस इक्वल टू होता है रेडिकल जी स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर माइनस सी के. तो अब यहाँ पे हमें जो है कि जी की वैल्यू है माइनस 1 और एफ की वैल्यू है 3, तो वो इसमें पुट कर देंगे सेंटर में, तो माइनस इंटू माइनस जी, जी की वैल्यू है माइनस 1 तो माइनस 1, ये माइनस एफ की वैल्यू 3 तो माइनस 3, तो ये माइनस इंटू माइनस प्लस 1 कमा माइनस 3, तो ये हमें जो है कि रिक्वायर्ड सेंटर है हमारे रिक्वायर्ड सर्किल का. अब रेडियस के लिए जी का स्क्वायर, तो जी की वैल्यू है माइनस 1 माइनस 1 का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर, एफ की वैल्यू है 3 का स्क्वायर,
माइनस ये फार्मूले के माइनस एंड सी सी इज इक्वल टू माइनस 15 ये माइनस 15। अब 1 का स्क्वायर 1, 3 का स्क्वायर 9, माइनस इंटू माइनस प्लस 15, इन तीनों को सम अप करेंगे तो हमें मिलेंगे 25 एंड रेडिकल ऑफ 25 इज इक्वल टू 5। तो ये हमारे पास रेडियस है r इज इक्वल टू 25 और r इज इक्वल टू 5। अच्छा सेंटर इक्वल टू हमें मिल गया 1 माइनस कामा 3 एंड रेडियस हमें मिल गया r इज इक्वल टू 5 विच इज द रिक्वायर्ड सेंटर एंड रेडियस ऑफ द सर्कल जो हमें फाइंड करने थे। सेंटर और रेडियस ऑफ द सर्कल ये क्वेश्चन हमें गिवन थी सर्कल की, उसका हमें रेडियस और सेंटर फाइंड करना था तो हमने ये रेडियस और सेंटर फाइंड कर लिया है। अब उसकी फिगर हमें ड्रा करनी है तो ये हमारे पास है एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस। सो दिस पॉइंट 1, -3 सो एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव सो दिस पॉइंट लाइज ऑन ए फोर्थ क्वाड्रेंट। सो हमने सपोज किया कि ये पॉइंट है हमारी 1, -3 एंड तो ये सेंटर है और रेडियस इक्वल टू 5। हमने सपोज किया कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो लाइन सेगमेंट है इसकी लेंथ है r इज इक्वल टू 5। तो ये रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ ये रिक्वायर्ड फिगर ऑफ सर्कल है जो रिक्वायर्ड सर्कल जो हमारे पास जो जिस सर्कल की हमें इक्वेशन के बने उसकी ये फिगर है, उसका सेंटर फोर्थ क्वाड्रेंट में है और रेडियस इक्वल टू 5 है। दिस इज द रिक्वायर्ड फिगर ऑफ द गिवन सर्कल। एग्जांपल नंबर 3, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द कॉर्ड ज्वाइनिंग द पॉइंट्स 12, 0 एंड 0, 12 लाइंग ऑन द सर्कल 3x² + 3y² इज इक्वल टू 432। हमें जो है कि इक्वेशन ऑफ कॉर्ड फाइंड करनी है जो इन पॉइंटों से गुजर रही है या इन पॉइंटों को मिला रही है किस सर्कल सर्कल पे। ये जो सर्कल ऑफ इक्वेशन जो सर्कल है वो हमें गिवन है 3x² + 3y² इज इक्वल टू 432, ये सर्कल से गुजर रही है। तो हमने सपोज लेट जो है कि अब p इज इक्वल टू 12, 0 सपोज किया कि ये जो पॉइंट है वो p है और ये पॉइंट हमारी q है। अब इन दोनों पॉइंट में इस पॉइंट में जो है कि p में y ज़ीरो है इसमें x ज़ीरो है। अगर देखें कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में x और y के हिसाब से लाइंग ऑन गिवन सर्कल 3x² + 3y² इज इक्वल टू 432 शोइंग इन द फॉलोइंग फिगर। सो इसमें हमारे पास जो p पॉइंट है उसमें y ज़ीरो है तो दिस पॉइंट लाइंग ऑन दी x एक्सिस और जो ये q पॉइंट है इसमें हमारे पास y x ज़ीरो है तो दिस पॉइंट लाइंग ऑन ए y एक्सिस। सो दिस पॉइंट इज कॉल्ड q एंड दिस पॉइंट इज कॉल्ड p। हमने सपोज किया जो ये जो सर्कल है इसका सेंटर जो है कि हमारे पास 0, 0 है क्योंकि ये x² + y² इज इक्वल टू 3x² + 3y² इज इक्वल 432 है। तो इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे 3 कॉमन लेंगे तो x² + y² इज इक्वल टू 144, x² + y² इज इक्वल टू 12 स्क्वायर। तो इसको जब इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो वो है x² + y² इज इक्वल r² जो वो सर्कल है सर्कल की इक्वेशन है जिसका सेंटर एट ओरिजिन होता है। तो ये इक्वेशन ऑफ सर्कल है जिसका सेंटर एट ओरिजिन है, रेडियस 12 है तो एंड सो दिस पॉइंट सो दिस सर्कल इज दिस। As we know that equation of the chord, अब हमें equation of chord find करनी है जैसे कि हम पिछले section में equation of chord derive करके हैं कि x कमा माइनस एक्स वन और x माइनस एक्स वन इन टू एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस y माइनस वाई वन इन टू वाई वन प्लस वाई टू इज इक्वल टू ज़ीरो है। ये equation of chord है हम पीछे जो है कि derive करके हैं अभी अभी। सो हेयर एक्स वन एंड एक्स टू इज इक्वल टू ये एक्स वन और ये एक्स टू, दिस इज वाई वन दिस इज वाई टू। सो एक्स वन इज इक्वल टू 12, एक्स टू इज इक्वल टू 0, वाई वन इज इक्वल टू 0, वाई टू इज इक्वल टू 12। अब ये जो वैल्यू है एक्स वन एक्स टू वाई वन और वाई टू की वैल्यू इस इक्वेशन में हम पुट कर देंगे तो हमें ये इक्वेशन मिल जाएगी एक्स माइनस 12 इन टू 12 प्लस एक्स टू 0 प्लस वाई माइनस y1 की वैल्यू 0 है इन टू वाई वन प्लस वाई टू है हमारे पास 12 तो ऐड कर देंगे तो ये 12
इंटू एक्स माइनस 12 बन जाएगा, और ये वाई इंटू 12, सो 12 वाई बन जाएंगे। अब ये 12 इससे मल्टीप्लाई करवा दें या इसको कॉमन लेके इस जीरो से डिवाइड करवा देंगे। तो मैंने यहाँ पे जो है क्या, वी हैव टू मल्टीप्लाई 12x माइनस 12 इंटू 12 144 प्लस 12y, ये 12x प्लस 12y इज इक्वल टू 144, क्योंकि ये 144 यहाँ पे माइनस के हैं सिर्फ प्लस के। अब डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 12, सो x प्लस y इज इक्वल टू 12। सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ कॉर्ड जो इन लाइन इन पॉइंट से गुजर रही है, 12 कामा 0 0 कामा 12 से, ऑन लाइन ऑन एन सर्किल 3x² प्लस 3y² इक्वल टू 432। सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ कॉर्ड। एग्जाम्पल नंबर 4, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द टेंजेंट एंड नॉर्मल ऑफ द सर्किल 4x² प्लस 4y² इक्वल टू 282 एट 6,6। तो हमें जो है कि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करनी है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल फाइंड करनी है, और हमें गिवन सर्किल है 4x² प्लस 4y² इज इक्वल टू 288 एंड गिवन पॉइंट है x1y1 इज इक्वल टू 6,6। एज वी हैव गिवन इक्वेशन ऑफ सर्किल, जैसा कि हमें गिवन इक्वेशन ऑफ सर्किल है 4x² प्लस 4y² इज इक्वल टू 282। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, मतलब डिवाइडिंग 4 बाय बोथ साइड, तो ये इक्वेशन रिड्यूस हो जाएगी, x² प्लस y² इज इक्वल टू 72। अब टेंजेंट की इक्वेशन, एज वी नो दैट इक्वेशन ऑफ टेंजेंट इज x,x1 प्लस y,y1 प्लस y इंटू y1 x इंटू x1 प्लस y इंटू y1 इज इक्वल टू r² है। पीछे हम इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ड्राइव करके हैं, तो यहाँ पे r² इज इक्वल टू 72 एंड x1 इज इक्वल टू 6, y1 इज इक्वल टू 6। तो ये वैल्यू इसमें पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर 1 में। सो हियर वी हैव गिवन पॉइंट इज x1, y1 इज इक्वल टू 6,6 एंड रेडियस r² इज इक्वल टू 72, जो है कि अभी हम गिवन इक्वेशन जो सर्किल है उसमें से ये फाइंड किया है कि r² इज इक्वल टू 72 है। नाउ पुटिंग दिस वैल्यू इन इक्वेशन नंबर 1, सो 6x प्लस 6y इज इक्वल टू 72। नाउ डिवाइडिंग बोथ साइड बाय 6, वी गेट x प्लस y इज इक्वल टू 12, व्हिच इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। Now for the normal equation, as we know that the equation of normal is x upon x1 equal to y upon y1. So here we have given point is, मतलब के x1 और y1 हमें given है 6,6. Now putting these value in equation number 2, so x upon 6 equal to y upon 6. So multiplying both 6 by both side, आप multiply करवा दो both sides by 6, यहाँ ये 6 और 6 दोनों तरफ कॉमन फैक्टर है, इसको कैंसिल करवा दो, तो x इज इक्वल टू y मिल जाएगा, और x इज इक्वल टू x माइनस y इज इक्वल टू 0, क्योंकि ये y सिर्फ पॉजिटिव है, इस तरफ आएगी तो नेगेटिव, सो x माइनस y इज इक्वल टू 0, विच इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ नॉर्मल ऑफ द गिवन सर्किल। सो बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू।